लीजिए, स्वागत है आपका अम्मी वाली बिरयानी .com में। आज हम पेश कर रहे हैं आपके सामने चिकन रोगन जोश। चिकन रोगन जोश के लिए हमें जो चिकन चाहिए वो आधा किलो चिकन। तो चलिए शुरू करते हैं चिकन रोगन जोश बनाना। सबसे पहले हमें चिकन को धो के अच्छे से सुखा लेना है और उसके बाद मिक्सर ग्राइंडर में हमें 4 से 5 हरी इलायची डालनी है। उसके साथ 2 शिमला मिर्च लाल कलर वाली, ये सारी सामग्री हमको मिक्सर ग्राइंडर में डालनी है। और उसके साथ में आधा प्याज, इसके साथ करीब 2 से 3 चम्मच दही, और इस सारे सामान को हमें अच्छी तरह से पीस लेना है मिक्सर ग्राइंडर में। सभी सामान को हम अच्छी तरह से पीस लेंगे मिक्सर ग्राइंडर में। और ये हमारा अच्छा पेस्ट बन जाएगा। दूसरी तरफ हम लोग कढ़ाई में तेल डालेंगे। रिफाइंड तेल ले सकते हैं आप, या अगर इसे घी में बनाना चाहें तो घी भी डाल सकते हैं। तेल को गरम होने देंगे अच्छी तरह से। जब तेल गरम हो जाए तो उसमें 1 से 1.5 चम्मच ज़ीरा डालेंगे, और साथ ही हरी मिर्च 5 से 6 हरी मिर्च, जैसे हम लोग बीच से चाकू से चीरा लगाकर इसमें डालेंगे। जैसे ही मिर्च हल्की सी तलने लगें, उसके साथ में हमने डालना है इसमें कटी हुई प्याज 2 गट्टियाँ, और इसे अच्छी तरह से प्याज को इस तेल में तल लें। थोड़ी देर तलने के बाद प्याज रेडिश ब्राउन कलर की हो जाने लगे जब, तब इसमें हम लोग मिलाएंगे हमारा धुला हुआ चिकन। थोड़ी देर और पकने देते हैं इसको। अब प्याज जो है बहुत अच्छे से तल गई है, इसका कलर भी उभरने लगा है रेडिश ब्राउन। अब इसमें हम लोग मिलाएंगे अपना चिकन और इसको साथ में तलेंगे प्याज के साथ। करीब 5-6 मिनट तक इसे तलें। अब ये देखिए, जैसे ही चिकन तलने लगेगा तो चिकन भी वाइट कलर का हो जाएगा। इसमें हम लोग डालेंगे आधा स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम लोग डालेंगे 1 चम्मच लाल मिर्च, करीब 1 चम्मच गरम मसाला, और इसे अच्छे से मिला लेंगे।
से मिला के थोड़ी देर ढक कर पकने देंगे, करीब 3 से 4 मिनट। करीब 3 से 4 मिनट पकने के बाद अब इसमें हम लोग डालेंगे नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं और अच्छे से मिला लें इसे। नमक मिलाकर इसे कुछ देर ढक दें और पकने दें। लीजिए, अब वक्त आ गया है कि हम अपने रोगन जोश में इसका मेन इंग्रेडिएंट्स मिलाएं, जो कि हमने पीसा हुआ था शिमला मिर्च और साथ में छोटी इलायची और थोड़ी सी प्याज भी डाली थी हमने इसमें पेस्ट बनाने के लिए। इसे अच्छी तरह से इसमें मिला लें। रोगन जोश का जो मेन इंग्रेडिएंट्स हैं और जो इसमें टेस्ट लाते हैं वो ये शिमला मिर्च और इलायची का पेस्ट है। इसे अच्छी तरह से मिला लें। ध्यान रहे आपके गैस की जो आंच है वो मीडियम पे ही रहे, ज़्यादा तेज ना हो। अच्छे से मिला के इसको ढक दें और करीब 4 से 5 मिनट तक पकने दें। करीब 3 से 4 मिनट पकने के बाद हम इस ढक्कन को हटा लेंगे और लीजिए, हमारा गोश्त काफ़ी पक चुका है। अब इसमें हम ऊपर से मिलाएंगे मक्खन और इसे अच्छी तरह से मिला देंगे। साथ ही हम लोग इसके साथ डालेंगे हरी धनिया बारीक कटी हुई और इसे भी इसमें अच्छी तरह से मिला लेंगे। लीजिए दोस्तों, हमारा चिकन रोगन जोश तैयार है। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आएगा। अम्मीवालीबिरयानी.com की तरफ से ये हमारी तरफ से डिश थी और इन फ्यूचर हम लोग और भी डिशेज़ आपको लेके आएंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो आप इसे लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू। खुदा हाफिज़।